हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने सैमसंग गैलेक्सी A34 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है ना, या आती है बहुत ही धीरे-धीरे आवाज़ आती है या बिल्कुल ही नहीं आती, तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है? देखिए दोस्तों, आपको सबसे पहले ना अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है, ठीक है? मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उँगली से दबा के रखना है थोड़ी देर तक। तो आपकी स्क्रीन के सामने ये पेज आएगा, इसमें आपको रीस्टार्ट का ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा ना कि आपका मोबाइल फ़ोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो वो प्रॉब्लम जस्ट सॉल्व हो जाती है फ़ोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है? अब दोस्तों अगला काम करना क्या है? देखिए दोस्तों, आपको ये चेक करना है कि आपका स्टेटस बार में जो आपका ब्लूटूथ आइकन होता है ना, अगर आपका ब्लूटूथ किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा तो आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है, तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन के ब्लूटूथ को बंद रखना है, ठीक है ना? तो यहाँ पर आपको ये भी चेक करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन का एयरप्लेन मोड यानी कि फ्लाइट मोड अगर चालू है, ठीक है? तो इसे भी आपको बंद रखना है। और अगर आपका मोबाइल फ़ोन जो है साइलेंट मोड पे एक्टिवेट अगर है, साइलेंट मोड से हटा देना अपने फ़ोन को, ठीक है ना? तो दोस्तों यहाँ पर जो है ना, ये जो मैंने आपको 3 सेटिंग बताई है, इन तीनों में से कोई भी सेटिंग अगर चालू रहेगी तो इससे आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। तो आपको इन तीनों सेटिंग को बंद रखना है। इन्हें आपको तभी चालू करना है जब आप इनका यूज़ करेंगे, अदरवाइज़ बाकी समय इन्हें बंद करके रखना है, ठीक है? अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस यहाँ पे करना क्या है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर कभी अपडेट आता है तो कभी-कभार पता नहीं लगता कि अपडेट आया हुआ है। मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट ना होने के कारण भी हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम के अंदर कुछ कमियाँ आने लगती हैं। तो फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है? देखिए, इसके लिए आपको सबसे पहले ना मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको नीचे की साइड ये सॉफ्टवेयर अपडेट पे टैप करना है। इसके अंदर आपको ये डाउनलोड इंस्टॉल पे टैप करना है। अब यहाँ पर आपको इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन दिखाई देता है, उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की जो स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है? अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन का जो स्पीकर होता है ना, मोबाइल फ़ोन के स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है कि हमारे फ़ोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल-मट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण भी स्पीकर में से साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो आपको स्पीकर को है ना हल्के हाथों से किसी ब्रश, कॉटन या किसी भी तरीके से हल्के हाथों से साफ करना है। ज़्यादा ताकत या प्रेशर नहीं लगाना है स्पीकर पे, नहीं तो स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल्स हैं वो डैमेज हो सकते हैं, स्पीकर बिल्कुल ही खराब हो सकता है। तो आपको हल्के हाथों का यूज़ करना है, ठीक है? इस बात का ध्यान रखना है। अब दोस्तों अगला प्रोसेस आपको ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट कर देना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट कर देना है, अदरवाइज़ फ़ोन को रीसेट नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए आप फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर ये सर्च आइकन पे टैप करना है। अब यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे रीसेट का ये ऑप्शन शो होगा, रीसेट पे टैप करना है। आपका फ़ोन डायरेक्टली आपको रीसेट की सेटिंग में लेकर आएगा, रीसेट पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको सबसे नीचे की साइड ये फैक्ट्री डेटा रीसेट का ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका मोबाइल फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को रीसेट करने से पहले आपको 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है ना, सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। तो ये 2 काम आपको पहले करना है, उसके बाद ही आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है? तो दोस्तों मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज़ करेंगे तो इससे आपके फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है, आपको करना क्या है? देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना, सर्विस सेंटर चले जाना है, अपने फ़ोन को वहाँ पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी, जिसकी वजह से आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं, वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के ज़रिए बताए हैं। अगर मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी के कारण आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है, तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज़ आपको अपने फ़ोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा, ठीक है?